अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हकीम मियां जी। फ्रेंड्स, आज हम बहुत सारी अनोखी बीमारियों के इलाज के बारे में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। शुक्रिया। तो आइए बात करते हैं नुस्खे के बारे में। दिमागी कमज़ोरी, नज़र की कमज़ोरी, एलर्जी, दायमी नज़ला, सोजश, आसाबी कमज़ोरी के लिए ये एक सीरी टोटका है। अगर आप इस टोटके से मुकम्मल फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको ये वीडियो मुकम्मल देखनी होगी। तो ये बात करते हैं नुस्खे के बारे में। एक साहिब फरमाते हैं कि सारे घर में अफरा तफरी, बेचैनी और परेशानी थी। रात के 2:30 बजे का वक्त था। चूँकि पड़ोस था और वफ़के वफ़के से धमाके की आवाज़ें आती थीं। मैं परेशान हाल उठ बैठा। ए अल्लाह, ये क्या हुआ? दरवाज़ा खटखटाया। उनका बड़ा बेटा बाहर आया। खैरियत पूछी तो कहने लगे कि आपी यानी बड़ी बाजी को छींकों का दौरा पड़ा हुआ है। पहले तो अक्सर सुबह उठते हुए होता था, लेकिन अब दिन रात किसी भी वक्त शुरू हो जाती है। छींक इतनी ज़ोरदार होती है, दिन रात किसी भी वक्त शुरू हो जाती है। छींक इतनी ज़ोरदार होती है कि ऐसे महसूस होता है कि शायद कोई धमाका हुआ हो। और आपी का जिस्म नठाल, नब्ज़ में जान नहीं रहती, लेकिन छींकें रुकने का नाम नहीं लेती। जब अंदर गया तो वो नढाल परेशान, बिल्कुल लागर बिस्तर पर पेट के पीछे तकिए रखे नीम दराज थीं और वफ़के वफ़के से छींके और नाक से मुसलसल पानी बहता जा रहा था और टिशू का साथ ढेर लगा हुआ था कि डब्बों के डब्बे ख़त्म हो जाते हैं। बेबसी के आलम में उनसे इलाज का पूछा कि उसका कोई इलाज किया। कहने लगे साल से इलाज कर रहे हैं। एंटी एलर्जी अद्वियात खाने से वक्ती फ़ायदा होता है, अब तो इससे फ़ायदा होना भी ख़त्म हो गया है। अभी कुछ देर कबल एंटी एलर्जी अद्वियात दी हैं, लेकिन अब तो अद्वियात ने भी असर करना छोड़ दिया है। उनकी वालदा भी बीमार थी और अहवाल बयान कर रही थीं। घर के तमाम अफराद गैर मुतमईन और परेशान थे। किसी को आपी की हालत देखकर नींद नहीं आ रही थी। मैं चूँकि उस शोबे का आदमी नहीं था, किसी कंपनी में मुलाजमत करता हूँ, आ गया। अहलिया ने पूछा तो उसे भी अहवाल बता दिए। ये मामला रोजाना या बाज़ औक़ात कुछ वफ़के के बाद होता ही रहता था। उनके घर हलचल और शोर एक मामूल बन गया था। कभी पता चलता कि इलाज के लिए फलां जगह ले गए, कभी किसी डॉक्टर के पास, कभी वैक्सीन लगवाई, ना मालूम क्या क्या इलाज किए और कौन कौन से पापड़ बेले। हमारे मालिक ने मकान खाली करा लिया। हम वहाँ से उठकर इस इलाके से दूर कहीं और मुंतकिल हो गए। वो वाक़या भूल गए और बात भी। एक दिन मैं डाक खाने में एक पार्सल कराने गया तो आपी का भाई मिल गया। सालों उसी गली और उसी घर के करीब रहे कि तारफ़ तो था ही, मोहब्बत से मिला तो मैंने आपी की सेहत का सवाल किया। कहने लगा बिल्कुल तंदुरुस्त हो गई, लेकिन किसी दवा से नहीं बल्कि गैर यकीनी टोटके से। मेरी जुस्तजू में इजाफा हो गया और पूछ बैठा गैर यकीनी टोटका क्या है। कहने लगे कि आपके जाने के बाद उसी मकान में नए किराएदार आए। वो दरअसल कराची के थे। उनका बेटा, बहू और बच्चे उनके साथ थे और गवर्नमेंट की मुलाजमत की वजह से उनका तबादला यहाँ हो गया था। बूढ़ी अम्मा में अपनाइयत और हमदर्दी थी। उसने छींकों का तूफान सुना, आपी को देखा और दुआ देती हुई चली गई। तीसरे दिन एक दवा बना कर लाई। कहने लगी मैं दरअसल सहारनपुर की रहने वाली हूँ। अपने मकान का नीचे का हिस्सा किराया पर दिया हुआ था। जब पाकिस्तान बना उस वक्त मैं जवान थी। उस मकान में एक सिख हकीम रहता था। उसके पास हर किस्म के मरीज आते थे। मेरी वालदा मरहुमा को यह मर्ज़ था। सिख हकीम ने ये अद्वियात बताई। हमने बनाकर वालदा को इस्तेमाल कराया। मौत तक फिर वालदा को कभी ये तकलीफ ना हुई। इसके अलावा घर में बच्चों और बड़ों को जहानत, हाफजे और दिमागी ताकत, ऐनक उतारने, निगाह, याददाश्त को तेज़ करने के लिए भी अपनी मिसाल आप है। मैं खुद बाजार गई, पंसारी की दुकान से ये चीज़ें लाई, खुद कूटा बनाया, लिहाजा आप इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला फजले खुदा बेटी तंदुरुस्त हो जाएगी। वो मेरे पड़ोसी डाक खाने में अपना काम भूल गए और मुझे बड़ी बी की हमदर्दी और खैर खाई की कहानी सुनाने लगे। फिर बोले आप ही को वो खाना शुरू किया। वाकई पहली खुराक से सेहत के आसार मिले और चंद दिनों में हालत बेहतर हो गई। बल्कि ये कहना गलत ना होगा, बेहतरीन होना शुरू हो गई और अब आप ही बिल्कुल तंदुरुस्त हैं। उन्होंने ये बात ख़त्म की। मुझे जल्दी थी, लेकिन मैंने मुआवजा और बनाने की तरकीब समझ ली और उनसे इजाज़त चाही। तो दोस्तों, एक साहिब कहने लगे कि एक सच्ची दास्तान है जो उनको किसी साहिब ने सुनाई थी। वो साहिब फरमाते हैं फिर ये सच्चा नुस्खा मैंने लोगों को देना शुरू कर दिया। बेशुमार लोगों को बताया। जिसने भी इस्तेमाल किया तारीफ़ की और हर शख्स ने किसी दूसरे शख्स को बताया। अब तक इसके जो फ़वाइद तजर्बे में आए हैं वो दोस्तों की नज़र कर रहा हूँ। दिमागी कमज़ोरी, याददाश्त की कमी, आसाबी कमज़ोरी, पट्ठों की कमज़ोरी शुगर के मरीज़ों के लिए लाजवाब तोहफ़ा है। ख़ास कमज़ोरी के लिए अक्सीर है। ख़वातीन की लकौरिया, कमर दर्द, जिस्म दर्द के लिए बेहतरीन है। छींकों के लिए, एलर्जी, नज़ला, ज़ुकाम, नाक बहने के लिए खूब आजमूदा है। निगाह की ताकत के लिए ऐनक तोड़ है। आप भी इस्तेमाल करें और दुआएं दें। तो दोस्तों, ये नुस्खा आपको स्क्रीन पर दिखाया गया है। इस नुस्खे
کہ سب اشیاء کو باریک کر کے ایک پاؤ دیسی گھی سے کڑائی میں ہلکا براؤن کر لیں۔ فالتو گھی نکال لیں۔ 2 چمچ بڑے نیم گرم دودھ کے ہمراہ سوتے وقت چند ہفتے استعمال کریں اور پھر اس دوائی کے کرامات دیکھیں۔ تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز اسے لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، ہو سکتا ہے کسی کا بھلا ہو جائے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجئے اجازت۔ اللہ حافظ۔